ले भाई 4 मशीनें अपनी और होंगी कंप्लीट। 4 मशीनें कंप्लीट कर दी। 4 मशीनें अभी 4 दिन पहले कंप्लीट की थी, वो निकल गई थी। 4 मशीनें ये होगी अपनी कंप्लीट, बिल्कुल रेडी रखी हैं। टायरों के बगैर रह गई हैं, टायर है नहीं इनके, टायर आएंगे फिर टायर लगेंगे इसमें, है नहीं। तो अभी शाम का टाइम है, थोड़ी आवाज़ कम है, तो ये मतलब वैसे गदर कम है, आवाज़ थोड़ी बढ़िया आएगी। पर दोपहरी में पता है वीडियो बनाने में आवाज़ बहुत सारी आवाज़ होती है, तो इस तरीके से समझा नहीं पाते हैं आपको सही तरीके से। और ये अपनी हांडी ग्लेंडर मार दिया है, बिल्कुल चिलक रही है एकदम। क्रैंक पे भी ग्लेंडर मार दिया, पेंट होना बाकी है, अभी टायर लगेंगे, टायरों के बाद इन पर पेंट होगा। तो अभी घुमा दे रहा है इसको थोड़ा सा, थोड़े तो अभी घुमा है, घुमा दे थोड़ा सा, घुमा दे, देख लेते हैं। मुँह करना था इधर, चल कोई बात नहीं, घुमा बस। अंदर का कुछ ऐसे इस तरीके से पत्ती लगाई है, 3 और 2.5 फुट की अंदर पत्ती लगी है। जो खड़ी वाली पत्ती 3 फुट की है, बाकी 2.5 फुट की है। इसका देखो तो अभी छोटे तूने बनाई है, तूने बनाई है? अच्छा है भाई, कहना मैंने बनाई है। चल भाई तूने बनाई है भाई, एक ही बात है, बन गई ना। अंदर इसमें भी वही है, 2.5-3 की पत्ती है। बाकी हेलमेट लगा रखा, पूरी कंप्लीट कर दी है, ग्रिप कर दी है कंप्लीट। चलो वो वाली देख लें दोनों, इसे भी दिखा दे भाई, इन्हें भी दिखा दे थोड़ा बहुत। इनके स्टीयरिंग में थोड़ा फर्क है ना, तो फर्क निकालना है स्टीयरिंग में सुबह। सुबह इनको उठा के रख देंगे ट्रैक्टर से बाहर। इसको भी दिखा दे भाई, इसको भी दिखा दे। लो भाई लोगों, 4 मशीनें बिल्कुल रेडी कंप्लीट, बिल्कुल सिर्फ टायरों पे ही रह गई हैं भाई। अब टायर आएंगे अपने, कल आएंगे परसों आएंगे, पता नहीं कब आएंगे। इनको उठा के हम बाहर रख देंगे, पेंटर साहब पेंट मारेंगे इस पर। और हमने 4 मशीनें कर दी हैं कंप्लीट। ये रहा अपना तोहफी भाई, ये रहा अपना छोटा फोरमैन, उधर अपने महाराज लगे हैं। इधर महाराज अपनी ट्राली बनाते हैं। अगर ट्राली के बारे में भी जानकारी देखना है, 1-2 वीडियो डाल चुका हूँ मैं। बाकी अगर आप कहोगे तो मैं ट्राली की और भी बहुत सारी वीडियो डाल दूँगा। क्या हाल है महाराज? बहुत सारे लोग देख रहे हैं, हाय कर दो। अच्छा हाँ, ये महाराज पंजाब के ही हैं, गुरुजी है हमारे, गुरुजी। मैंने इनसे बहुत कुछ सीखा, बहुत कुछ। मैं जब आया तो ये हमारे गुरु थे, मगर ये धीरे धीरे दोस्त बन गए। देखो गुरु से दोस्त बन गए। बहुत बढ़िया इंसान है, ट्राली बनाते हैं। बाकी जितना भी काम है फैक्ट्री में सारा यही करते हैं। मिक्सचर है या क्रैंक है, मिनी क्रैंक है, वाटर टैंक है, ट्राली है, हड़म्बा है, या जीप की बॉडी बनानी है, सारे इनके ही काम है। हम तो इनके चेले हैं, बाकी गुरु जी हमारे यही हैं मैन। बाकी उधर मैं मिक्सचर बनाता हूँ, इधर ये वाटर टैंक की ट्राली वगैरह बनाते हैं। और उधर हड़म्बे भी खड़े हैं, पुरानी ट्राली भी रिपेयर होती हैं। ठीक है दोस्तों, मिलते हैं किसी नई वीडियो में, दूसरी वीडियो में। महाराज से बात करेंगे काफ़ी, 1-आध घंटा। Yeah, make all the demons quiet. Yeah, we were built to thrive. Yeah, I think that we've all had enough. What keeps you up at night? Yeah, make all the demons quiet. Yeah, we were built to thrive. Yeah, I think that we've all had enough. Yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. You got me like, oh yeah, I think that we've all had enough. They know that we're calling it wrong. Hey, it's too late to try to go contain it. A generation fueled by creation. We live lives on a small screen nation. We control the airwaves, no negotiation. I refuse to think we need saving. Something good will come from creation. And when we think that the world is too anxious, we'll adapt, evolve, survive and save it. What keeps you up at night? Yeah, make all the demons quiet. Yeah, we were built to thrive. Yeah, I think that we've all had enough. What keeps you up at night? Yeah, make all the demons quiet. Yeah, we were built to thrive. Yeah, I think that we've all had enough. Yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. You got me like, oh yeah, I think that we've
tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away. Yeah, I'm about to fade away, cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby, have a taste. All the highs and the lows, no.